हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने इन्फिनिक्स स्मार्ट 8 एचडी एंड्रॉइड मोबाइल फोन में आप अपने मोबाइल फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। ठीक है, रीस्टार्ट करने के लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन हो जाएगा इस तरीके का। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। ठीक है, रीस्टार्ट पे टैप करने से क्या होगा कि आपका फोन जो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होके ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से होता है हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है ना, तो वो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब अगली बात ये ध्यान रखनी है, आप अपने फोन का स्टेटस बार ये वाला ओपन कीजिए। इसमें देखिए, अगर आपका मोबाइल फोन का अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड से अपने फोन को हटा के रखना है। ठीक है ना। और अगर आपका मोबाइल फोन का ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होता है तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है, तो इसलिए आपको ब्लूटूथ को ही बंद रखना है। और आपके फोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो एयरप्लेन मोड को भी आपको बंद करके रखना है। ठीक है, ये जो मैंने आपको 3 सेटिंग बताई ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग चालू रहेगी तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। तो इन तीनों सेटिंग को आपको बंद रखना है। ठीक है ना, इन्हें आपको तभी चालू करना है जब आप इनका यूज करेंगे, बाकी समय इन्हें बंद करके रखना है। ठीक है, अब देखिए आगे का प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे फोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी फोन में अपडेट आ भी जाता है, हमें पता नहीं लगता है। तो अगर हमारे फोन के सॉफ्टवेयर जो है ना अपडेट नहीं होता है तो इससे हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में भी कुछ कमियां आने लगती है। तो आपके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए, सबसे पहले आपको है ना मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू कर लेना है। ठीक है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना नीचे की साइड ये सिस्टम का ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको इस सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। अब आपको इस छोटे पेज में कंटिन्यू पे टैप करना है। तो आपको है ना इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों अगला काम ये करना है। देखिए, आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना, स्पीकर को आपको ना हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि स्पीकर में थोड़ी बहुत जो है ना धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आपको अपने मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। ज्यादा ताकत, दबाव या प्रेशर नहीं लगाना है। अगर आप ज्यादा ताकत, दबाव, प्रेशर लगाएंगे तो इससे आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर है ना, उसके अंदर के पार्टिकल्स डैमेज हो सकते हैं और मोबाइल फोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए आपको अपने मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना है क्या है। देखिए, आपको है ना अपने मोबाइल फोन को रीसेट कर देना है। देखिए, आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए आपको फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको है ना सबसे नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन मिलता है, इसे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले ना 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने, इससे आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी के कारण आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अदरवाइज आपको अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा। ठीक है।